गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल ड्यूअल ह्यूमैनिटी में। मैं आयुष और मैं हूं निखिल। तो दोस्तों, आज हम निकले हैं भूखे जानवरों को खाना खिलाने। तो हमारा चैनल इसलिए बेस्ड है कि हम ह्यूमैनिटी की और अपने कदम बढ़ाने जा रहे हैं और हम हमारे समाज को भी एक मैसेज देने जा रहे हैं कि हम भूखे जानवरों को या कोई भी हमारा जानवर है, कोई बीमार है, उसकी केयर करना। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे आगे। फ्रेंड्स, हम निकल चुके हैं अपनी जगह पर। तो हम जा रहे हैं। दोस्तों, हम आ चुके हैं अपने स्पॉट पे और हमें यहाँ पे बहुत सारी गायें दिख रहे हैं। तो आज हम इन्हीं गायों को खाना खिलाएंगे और हम आ चुके हैं यहाँ पे ग्राउंड में और ये यहाँ पे घास चल रही है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, तो हम इनको खाना खिला देते हैं। तो आइए आप भी देखिए। तो जैसे कि आप देखते हैं, ये गाय यहाँ पे बहुत सारी है, इधर भी है, आगे भी है, बहुत सारी। ये सब यहीं पे रहती है हमेशा और इन्हें यहाँ पे खाने की कमी होती है, तो इसलिए आज हम इनको खाना खिला देते हैं। तो हम आज इनके लिए पालक लाए हैं और आटे का चोकर लाए हैं और कुछ बन लाए हैं। तो आज हम इनको खिला देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हम कुत्तों को खिला रहे हैं खाना। बंद। और देखिए, बहुत भूखा लग रहा है। ये बंद लेके भागा है। ये बंद लेके भाग चुका है। हमारे पास और बंद है, तो हम तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कुत्ता कितना भूखा था। तो फ्रेंड देख सकते हैं। तो आप भी ऐसे हेल्प कर सकते हैं अपने मोहल्ले की कुत्तों। तो हमारे पास और बंद है, तो हम इस बैल को खिला देते हैं। ले। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इस बंदे को खिला रहे हैं। ये बैल हमें भूखा लग रहा है, तो दोस्तों आप ऐसे ही इन जानवरों की मदद कीजिए और जितना कम से कम हो सके पॉलीथीन का कम इस्तेमाल कीजिए। और इन जानवरों को कृपा करके ना मारें, ये बहुत ही प्यारे होते हैं। ये किसी का ऐसे नुकसान नहीं करते बेवजह। तो दोस्तों, आपने देख लिया होगा, आज हमने कुछ भूखे जानवरों को खाना खिलाया, जैसे कि गाय और कुत्ते। तो आप भी ऐसे अपने मोहल्ले के जानवरों की मदद करिए, भूखे जानवरों को खाना खिलाएं। और दोस्तों प्लीज़ आप इन बेचारे जानवरों को ना मारें। इन्होंने हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा, तो हम इनका क्यों कुछ बिगाड़ें। और हो सके तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ये मैसेज सब तक पहुँचे। और अगर आपको हमारा ये काम अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दें ताकि अगली वीडियो की अपडेट आप तक जल्द पहुँचे। तो दोस्तों, please like, share and support. Thank you.